सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल स्टडी फॉर ड्रीम्स को और स्टडी से रिलेटेड सबसे अच्छी वीडियो सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। मैं आशीष और पिछली क्लास में हमने टाइप 2 का कुछ ये अल्फ़ाबेट्स करे थे। इनकी बेसिक वैल्यू याद रखी थी हमने, न्यूमेरिकल वैल्यू जो 1 से लेकर 26 तक थी। और मैंने आपको बताया था कि इसके ऑपोजिट भी वैल्यू आएगी, जैसे A का Z, B का Y, C का X और D का W। तो ये वैल्यू भी हमें याद रखनी है। और इसकी एक मैंने ट्रिक भी बताई थी आपको, अगर याद हो, कि कोई भी दो नंबर्स की अगर आपको ऑपोजिट पता लगाना है, जैसे K का पता लगाना है तो K की वैल्यू 11 है, पर दोनों जो जिसका ऑपोजिट K का जो ऑपोजिट होगा उन दोनों की जो वैल्यू होनी चाहिए वो 27 होनी चाहिए प्लस करके। तो वो मैंने बताया था, जैसे K का 11 है तो 27 कैसे बनेगा, जब 16 ऐड होगा तो 16 किसकी वैल्यू है, यहाँ पे P की वैल्यू 16 है। P की वैल्यू 16 है तो 11 का जो K का ऑपोजिट होगा वो P हो जाएगा। तो इसी तरीके से हमें करना है आज भी। तो आज हम कुछ क्वेश्चन करेंगे जिसमें ऑपोजिट होंगे और इसी से रिलेटेड एनालॉजी के क्वेश्चंस होंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट, इससे बाहर नहीं आएगा। और सबसे मतलब जो इस लेवल का होगा, जो आपके CISF, SSC, इन लेवल से बाहर नहीं होगा एनालॉजी का, इस टाइप का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट से। होप कि आपने याद कर लिया होगा ये सारी वैल्यूज। चलिए स्टार्ट करते हैं। ऑप्शन ए आपका UX, ऑप्शन बी आपका TU, ऑप्शन सी आपका RV एंड ऑप्शन डी XU। ये है क्वेश्चन फर्स्ट आपका। बहुत से लोगों ने तो अभी तक सॉल्व भी कर दिया होगा, जैसे मेरे ऑप्शन बिना लिखे ही सॉल्व कर दिया होगा। तो मैं चाहता हूँ आप पहले जल्दी से सॉल्व करें इसको फटाफट से। हो गया होगा अभी तक तो सबका। चलिए स्टार्ट करते हैं। अब मैं बताता हूँ इसका आंसर कैसे निकलेगा। देखिए लॉजिक क्या लग रहा है आपको। पता है सबसे पहले बेसिक वैल्यू याद होनी चाहिए। मैंने आपको बताया था बेसिक वैल्यू याद होगी तो जल्दी से आंसर निकलेगा। यहाँ पे बेसिक वैल्यू आर की कितनी है, यहाँ पे आर की वैल्यू 18 है। छोटा छोटा लिख रहा हूँ, शायद आपको दिख रहा होगा, या फिर इससे थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं। 18, आर की वैल्यू 18 है। ठीक, आर की वैल्यू 18 है। टी की वैल्यू कितनी है, टी की वैल्यू 20 है। डब्ल्यू की कितनी है, 23 है। जेड की कितनी है, 26 है। पी की कितनी है, 16। आर की कितनी है, 18। चलिए ये तो हमें पता चल गया। अब हमें देखना है कि इसके लॉजिक क्या लग रहा है। आपने देखा 18 और यहाँ पे 23, लॉजिक इन दोनों के बीच लग रहा है अभी। तो यहाँ से क्या हो रहा है, ये जो फर्स्ट अल्फाबेट से होगा रिलेशन वो +5 का हो रहा है, +5 का हो रहा है। आर से डब्ल्यू बन रहा है, +5 बन रहा है। अच्छा, टी से जेड बन रहा है तो कितना बन रहा है, +6। यहाँ पे आर से डब्ल्यू बन रहा है +5 का और टी से जेड बन रहा है +6 का लॉजिक बन रहा है। नेक्स्ट में अब इसमें भी यही लॉजिक होना चाहिए। जो पहला अल्फाबेट यहाँ आएगा वो +5 होगा और आर से जो यहाँ बनेगा वो +6 होगा। 16 में +5 क्या कितना आता है, 21 किसकी वैल्यू होती है, u की। 18 में 6 प्लस क्या, 24 किसकी होती है, x की। तो आपका आंसर क्या है इसमें, ऑप्शन नंबर ए UX। सिंपल सा क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है। आ गया समझ। एक बार और समझा देता हूं। आर से डब्ल्यू का रिलेशन क्या है, यहाँ पे क्या लॉजिक है। आर में अगर 5 प्लस करेंगे तो डब्ल्यू बनेगा, यानी कि 18 में 5 प्लस करेंगे तो 23, और 23 वैल्यू जो होती है वो डब्ल्यू की होती है। 18 वैल्यू आर की होती है,
उसी तरीके से t से z बन गया, t से z कैसे बना, +6 करके, 20 से 26 बन गया +6 करके। तो सेम लॉजिक यहाँ भी अप्लाई होना चाहिए, +5 और +6 का। p में +5 किया तो 21, 18 जो है उसमें 6 प्लस किया 24 जो कि x की वैल्यू होती है, और आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो गया। तो आई होप आपको समझ आ गया होगा, काफी इजी क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, बिना बातें करें, बिना टाइम वेस्ट करें। क्वेश्चन नंबर 2 है आपका, IJKL STUV MNOP क्वेश्चन मार्क। ऑप्शन है आपके PQRS, ऑप्शन बी RSTU, ऑप्शन सी VWXY, ऑप्शन डी WXYZ। फटाफट से आंसर सॉल्व करिए। हो गया होगा अभी तक तो सबका। चलिए आंसर करते हैं हम। अब लॉजिक देखना, पहले आपकी वैल्यू याद होनी चाहिए। आई की वैल्यू कितनी होती है, 9। छोटा छोटा लिख रहा हूँ, आपको दिख रहा होगा शायद। जे की 10, के की 11 और ये 12। IJKL 9, 10, 11, 12। S की 19, T की 20, U की 21, B की 22, M की 13, N की 14, O की 15 और T की 16। ये है वैल्यूज इनकी। अब देखते हैं लॉजिक क्या लगा है। I से S बन रहा है, J से T बन रहा है, K से U बन रहा है और L से V बन रहा है। तो लॉजिक क्या है इसमें, लॉजिक ये है कि I से S बन रहा है यानी कि 9 से 19 बन रहा है वैल्यू। तो कितना प्लस हो रहा है, 10, बिल्कुल 10 प्लस हो रहा है। J से T बन रहा है, J से T बन रहा है, कितना प्लस हो रहा है, 10, 10 से 10, 20, 11 में 10 प्लस 21 और 12 में भी 10 प्लस किया 22। यानी कि आपको पता चल गया कि जो +10 का जो वैल्यू चल रही है, आगे जो लॉजिक चल रहा है वो +10 का चल रहा है सारी डिजिट्स में। तो सेम अप्लाई इधर भी होगा। तो यहाँ पे 13 हो रही है पहली वैल्यू, 13 में से तो यहाँ पे +10 करेंगे तो 23 होगी पहली वैल्यू। 23 किसकी होती है, 23 W की होती है। N में 10 प्लस करेंगे 24 यानी कि X 24, फिर Y, फिर Z, क्योंकि सिंपल एक बढ़ रहा है ना, तो यहाँ भी एक बढ़ रहा है। दूसरा लॉजिक ये है 25, 26। तो आपका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी। काफी इजी क्वेश्चन है, शायद सबको समझ आ गया होगा। एक और बार समझा देता हूँ तब भी, आइए। IJKL STUV, ये लॉजिक बन रहा है इससे। I से S बन रहा है, I से S बन रहा है। I की वैल्यू 9 है, S की वैल्यू 19 है। तो सिंपल पता चल रहा है कि इन दोनों का गैप 10 है और 10 से बढ़ रहा है। 9 में 10 प्लस करेंगे तो 19 बनेगा, 10 में 10 प्लस करेंगे तो 20 बनेगा। यानी कि सारी डिजिट्स जो है वो 10 प्लस करके बन रही है। तो सेम लॉजिक यहाँ भी अप्लाई होगा। यहाँ M की वैल्यू 13 है, 13 में 10 प्लस करेंगे 23, 14 में 10 प्लस करेंगे 24, 15 में 10 प्लस करेंगे 25 एंड 16 में 10 प्लस करेंगे 26। तो ये वैल्यू बन जाएगी और आपका ऑप्शन नंबर डी, ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा। तो ये है आपका सेकंड क्वेश्चन, इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आपको ये सब समझ आ रहा होगा। अगर समझ आ रहा है, अच्छा लग रहा है, कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और ज्यादा से ज्यादा शेयर करने की कोशिश करें। क्वेश्चन नंबर 3 है आपका,
ऑप्शन है RT, ऑप्शन बी RU, ऑप्शन सी RS, ऑप्शन नंबर डी RVL, RV, RU है ये और RV है ये, कंफ्यूज मत हो जाना। फटाफट से सॉल्व करिए इस आंसर को, बहुतों ने तो कर भी दिया होगा। हो गया होगा अभी तक तो सबका, लगभग सबका हो गया होगा अभी तक तो। चलिए सॉल्व करते हैं फटाफट से। इसमें देखिए आप जरा लॉजिक क्या लग रहा है। अब लॉजिक जो है वो इन दोनों में नहीं लग रहा, आप इन दोनों में लगाएंगे ना तो नहीं लग रहा। लॉजिक जो है अब इन दोनों के आपस में ही लग रहा है। कैसे लग रहा है? ए की वैल्यू कितनी है? 1, डी की वैल्यू कितनी है? 4, एन की 13 और क्यू की 17, यही 14, सॉरी 13 नहीं 14, ई की वैल्यू 5, एच की वैल्यू 8। ठीक है, तो ए से डी बन रहा है +3 हो रहा है क्योंकि 1 + 3 4 ही होता है, यही होगा। अच्छा नेक्स्ट देखिए, एन से क्यू बन रहा है +3 हो रहा है, सिंपल। ई से एच बन रहा है +3 हो रहा है, तो सिंपल सी बात है जब सब में +3 हो रहा है तो यहाँ पे भी आप जो डिजिट्स आएंगी +3 होगा इधर भी। तो कौन सी डिजिट्स हैं जो +3 होगा? आर की वैल्यू कितनी है? 18, टी की वैल्यू है 20, यहाँ तो +2 हो रहा है तो ये तो गलत हो जाएगा। आर की वैल्यू 18, यू की वैल्यू 21, यहाँ +3 हो रहा है यानी कि ये ठीक हो जाएगा ऑप्शन आपका, बाकी दोनों गलत हो जाएंगे। समझ गए होंगे आप? एक और बार फिर से समझा देता हूँ। ए से डी बना +3 की वैल्यू चल रही है, एन से क्यू बन गया +3 की लॉजिक चल रहा है, यहाँ भी +3 का लॉजिक चल रहा है, तो ऑप्शन में भी +3 का लॉजिक चल रहा होगा जो कि आर और यू के बीच में आएगा। तो सारी वैल्यू का ही खेल है, आपने देखा होगा अभी तक सारा की सारा जो इधर है वो सिर्फ वैल्यू का खेल है। अगर आपको वैल्यू पता है तो आप पूरा आंसर निकाल सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं फटाफट से। क्वेश्चन नंबर 4, LKJ MNO DCB क्वेश्चन मार्क। ऑप्शन ए FEG, ऑप्शन बी PGF, ऑप्शन सी FGH, ऑप्शन डी PFG। फटाफट से निकालिए इसका आंसर। अभी तक तो निकाल लिया होगा सभी ने। चलिए लॉजिक देखते हैं, इसका लॉजिक क्या निकला पहले फटाफट से। अच्छा लॉजिक देखना, पहले वैल्यूज रख देते हैं, सबकी पहले वैल्यूज रख देते हैं फिर आराम से समझेंगे। एन की वैल्यू IJKL 12, K की 11, J की 10, M की 13, 14 and 15, D की 4, C की 3, D की 2। चलिए और लॉजिक देखते हैं। L से M बन रहा है +1 का लॉजिक, K से N बन रहा है +3 का लॉजिक, अब J से O बन रहा है +5। अच्छा हमने देखा कि +1 लॉजिक लग रहा है यहाँ पे, L से M बन रहा है +1, K से N बन रहा है +3 और J से O बन रहा है +5 का लॉजिक बन रहा है। तो सेम अप्लाई आगे के लिए भी होगा। D यानी कि 4 में +1 करेंगे कितना आएगा? 5 किसकी वैल्यू?
जल्दी बोलिए, ई की वैल्यू सी में प्लस क्या होगा, कितना प्लस होगा, यहाँ पे 3 हो रहा है, 3 यानी कि 3 3 प्लस 6 एफ हो जाएगा 6 की वैल्यू, और इसमें प्लस 5 हो रहा है, 2 में प्लस 5 7, 7 किसकी वैल्यू, जी। तो आपका सही आंसर क्या होगा, ई एफ जी, जो कि ई एफ जी ऑप्शन नंबर डी में होगा। ऑप्शन नंबर डी में आपका करेक्ट हो जाएगा ई एफ जी। तो समझ गए होंगे आप, जो लॉजिक लग रहा है थोड़ा सा टेढ़ा लॉजिक है, शायद आपको सही दिख नहीं रहा हो, प्लस 1 प्लस 3 प्लस 5 का लॉजिक बन रहा है हर जगह पे। तो ऑप्शन नंबर डी इज द करेक्ट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फटाफट से। क्वेश्चन नंबर 5 करते हैं। समझ आ रहा होगा आप सभी को? आपको वीडियो कैसी लग रही है एक बार कमेंट करके बताइए। E B F U T G S H I R J Q ऑप्शन है K L L X तो ये है आपके ऑप्शंस, ये है आपका क्वेश्चन। जल्दी से आंसर बताइए इसका, मैं साइड हो जाता हूँ। थोड़ा सा हार्ड क्वेश्चन है, थोड़ा सा लेवल बड़ा है। अब देखते हैं आप कितनी जल्दी कर पाते हैं इसको। हो गया होगा अभी तक तो सॉल्व, आई थिंक। करें फिर आंसर इसका, करें आंसर सॉल्व करें। चलिए पहले वैल्यूज लिख लेते हैं, पहले वैल्यूज लिखेंगे तब पता करेंगे। ई की 5, V की 22, F की 6, U की 21, T की 20, G की 7, S की 19, H की 8, I की 9, R की 18, J का 10, Q का 17। वैल्यू लिख दिया। अब देखते हैं इसमें क्या लॉजिक लग रहा है। देखना E से यहाँ पे, अब इन दोनों में नहीं देखना क्योंकि इन दोनों में कोई रिलेशन ही नहीं आ रहा ढंग से, तो रिलेशन तो देखना हमें, वो यहाँ से देखना आपस में। E से F बन गया यहाँ पे, +1 हो रहा है, +1 हो रहा है। यहाँ से यहाँ पे आए -1 हो रहा है। लॉजिक समझ रहे होंगे आप? E से F बना +1, V से U बना -1 का लॉजिक सेम इसमें अप्लाई। अब इसमें क्या होगा देखना, यहाँ पे -1 हो रहा था U तक, अच्छा U से यहाँ पे जाएगा तो ये भी -1 हो रहा है, ये भी -1 हो रहा है, T बन रहा है। T से क्या हो रहा है, T से इस 19 पे जा रहा है S पे, ये -1 हो रहा है, और G से H पे जा रहा है तो +1 हो रहा है। अब सेम यहाँ पे H पे जा रहा है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो इन दोनों का लॉजिक है वो +1 हो जा रहा है, ये I और J का +1 हो जा रहा है, और 18 17 -1 हो जा रहा है। तो थोड़ा सा लॉजिक टेढ़ा लगाया गया है, यहाँ पे लगाया गया है, तो समझने की जरूरत है। एक बार फिर से समझाता हूँ, देखिए E से F बना +1 बन गया, E से F बना +1 बन गया, V से U बना -1 हो गया, V से U बना -1 हो गया। तो -1 जो है लास्ट डिजिट पे कंटिन्यू हो रहा था, और वही -1 यहाँ पे शुरुआत में कंटिन्यू हो गया। कहते हैं ना जो लास्ट होता है वही शुरुआत होती है।
तो टी से अगला देखिए सेकंड जो एक अल्टरनेटिव में हो रहा है, माइनस या प्लस जो हो रहा है वो अल्टरनेटिव डिजिट्स में हो रहा है। अल्टरनेटिव यहाँ पे जी से एच में हुआ +1, तो एच से कंटिन्यू +1 ही होगा क्योंकि यहाँ भी +1 है, तो यहीं से कंटिन्यू +1, यहाँ से +1 और ये +1 यहाँ पे, और आर से क्यों बना 18 से 17 -1, तो -1 जो है यहीं से कंटिन्यू होगा अगला भी। तो जैसे देखिए Q से -1 होगा, यानी कि 17 में -1 करेंगे तो 16 हो जाएगा, और 16 किसकी वैल्यू होती है, P की, बिल्कुल। यहाँ पे कुछ वैल्यू होगी जो अल्टरनेटिव वैल्यू यहाँ पे होगी, वो किसकी होगी, यहाँ पे -1 की वैल्यू चल रही है, तो अगली भी अल्टरनेटिव जो होगी वो -1 की होगी यहाँ पे, जिसकी वैल्यू होगी कितनी 15 किसकी होती है, O की। यहाँ पे जो होगा और यहाँ पे जो होंगे, तो वहीं से कंटिन्यू करते हैं। चलिए यहाँ तक हमने समझ लिया था कि 16 से यहाँ 15 बन रहा है, और जो हमने देखा कि यहाँ P का अल्टरनेटिव O आ रहा है, यानी कि बीच में कोई डिजिट्स होगा बीच में, तो वो डिजिट्स कोई भी हो सकते हैं, तो हमें ऑप्शन से उठाना पड़ेगा। हम जो अब उठाएंगे वो उठाएंगे ऑप्शन से। कैसे, देखो P और O किस में आ रहा है अल्टरनेटिव में, यहाँ तो आ नहीं रहा, गलत हो गया। यहाँ अल्टरनेटिव आ रहा है पर O भी आ रहा है, PO नहीं आ रहा, तो ये तो वैसे ही गलत हो गया। यहाँ तो आ नहीं रहा अल्टरनेटिव में, यानी कि ये आ रहा है, तो आपका ऑप्शन नंबर बी इज द करेक्ट, विल बी द करेक्ट आंसर। तो ये आपका सही आंसर होगा। थोड़ा सा उलझन भरा है ये कॉन्सेप्ट, पर अगर आप एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे इस क्वेश्चन को तो अपने आप निकाल लेंगे इस टाइप के क्वेश्चंस। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 है हमारा। बी सी डी जी एफ ई एच आई जे, क्वेश्चन मार्क, ऑप्शन ए के एल। ये है आपका अगला क्वेश्चन, फटाफट से इसको सॉल्व करिए। 1 मिनट के 30 सेकंड के आंसर का अंदर का आंसर हो जाएगा ये 30 सेकंड में ही, इतना इजी क्वेश्चन है। हो गया होगा आई थिंक, अभी तक सबका हो गया होगा, अभी तक तो हो गया होगा सबका। चलिए आंसर करते हैं इसका जल्दी से। पहले नंबर डाल दें, बी का 2, सी का 3, डी का 4, जी 7, एफ 6, ई 5, एच 8, आई 9 और जे 10। इस क्वेश्चन को 2 तरीके की ट्रिक लगेगी। पहली ट्रिक मैं आपको समझा देता हूँ, दूसरी ट्रिक भी समझाता हूँ उसके बाद। देखिए पहली ट्रिक क्या है, बी से जी बन रहा है प्लस में 5, सी से एफ बन रहा है प्लस में 3, डी से ई बन रहा है प्लस में 1, यानी कि 5 3 1 +5 +3 +1 इसका लॉजिक चल रहा है। नेक्स्ट भी वही चलेगा। 8 में +5 करेंगे कितना, +5 करेंगे 8 5 13 हो जाता है, 13 किसका, एम का। 9 में +3 करेंगे, 9 में 3 प्लस क्या 12, 12 किसका, एल का। 10 में 1 प्लस करेंगे 11, 11 किसका, के का। सिंपल, ये लॉजिक चल रहा है। ऑप्शन कौन सा ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इज द करेक्ट आंसर। आई होप समझ आ गया होगा ये क्वेश्चन। अब देखिए दूसरी जो ट्रिक है वो कैसे लगेगी, दूसरी ट्रिक कैसे लगेगी इसमें। आपने देखा 2 3 4 7 6 5 8 9 10 ये लग रहा है। अब आप इसको सीधा ऑप्शन से भी उठा सकते हैं, या तो आप ऐसे सॉल्व करें या आप ऑप्शन से सीधा देख लें। ऑप्शन से कैसे देखेंगे, देखिए यहाँ आपको पता चल रहा है 2 3 4 यानी कि 1 का प्लस हो रहा है सब में, और यहाँ 1 सब में माइनस हो रहा है। यहाँ सब में 1 प्लस हो रहा है तो सिंपल सी बात है यहाँ सब में 1 माइनस होगा,
13, 12, 11, 13, यहाँ सब में +1, सब में -1, सब में +1 और सब में -1, लॉजिक ये बन गया एक। अच्छा देखिए D से G बन गया लास्ट में, 4 से 7 बन गया, 3 प्लस हुआ, 5 में +3 हुआ, 8 बन गया, तो 10 में +3 होगा 13 बन जाएगा। सिंपल, आप इसको सीधा ऑप्शन से भी उठा सकते हैं अगर आप चाहें तो, वरना आप इस तरीके का लॉजिक लगा सकते हैं। तो मैं चाहता हूं कि आप ऑप्शन से भी करें, क्योंकि इससे भी आप जल्दी सॉल्व कर सकते हैं, फटाफट से, जितनी स्पीड से हो सके आप जल्दी सॉल्व कर पाएंगे ऑप्शन से भी। तो ये था थोड़ा आपका लास्ट क्वेश्चन आज का, ये आपका लास्ट क्वेश्चन था आज का। तो आई होप आपको सब समझ आ गया होगा, जितने भी इसमें हमने कराए आज क्वेश्चन। 6 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये टाइप 2 के, और मुझे नहीं लगता कि इससे बाहर 12th लेवल के बेस पे कोई पूछेगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और कमेंट करके तो ज़रूर बताएं कि इस हमारी वीडियो में आपको क्या पसंद आया, अच्छी लगी, नहीं लगी, क्या इम्प्रूव करें। तो आप हमें कम से कम एटलीस्ट कमेंट करके बताएं। तो चलिए आज के लिए विदा लेते हैं आपसे, और अगली क्लास में हम टाइप 3 लगभग शुरू कर देंगे, टाइप 3 में शुरू कर देंगे, और उसके बारे में अगली क्लास में कुछ क्वेश्चन इसके भी रह गए हैं वो भी कर लेंगे, और टाइप 3 भी खत्म कर लेंगे। और अपनी जो सेकंड क्लास होगी कल के बाद की, डे आफ्टर टुमारो, तो उसमें भी हम कर लेंगे। चलिए, थैंक यू।